with NDA. So what is your stance on this? Let me clarify either out of context. जहरन नीचे थोड़ा माइक ऊपर मैडम नहीं लेट्स जस्ट टेकन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट नेशनल कॉन्फ्रेंस वाज अ मेंबर ऑफ द इंडिया अलायंस वी कंटिन्यू टू रिमेन अ मेंबर ऑफ द इंडिया अलायंस ऑन द क्वेश्चन ऑफ सीट शेयरिंग वी हैव बीन वेरी क्लियर फॉर द लास्ट फ्यू मंथ्स दैट इन द सिक्स सीट्स ऑफ अर्स्टवाइल जम्मू एंड कश्मीर Ladakh, three seats in the valley, including Rajouri Poonch, Jammu and Udhampur. Three seats are already with India Alliance, the ones that National Conference won in the previous parliament election. Therefore, the seats that are to be discussed are those seats that are held with the BJP. We are firm on that position. What the party president, Dr. Farooq Abdullah Sahab, talked about today while coming out of the office was a reflection of what the cadre of the party feels. The National Conference cadre has made no secret about the fact that they would rather fight elections on all seats. But the truth is that sometimes for a bigger objective, small sacrifices have to be made. If the bigger objective is to win seats back from the BJP, Jammu, Udhampur and Ladakh, then if it is necessary for the National Conference to enter into seat sharing understanding with the Congress, our doors are open. We have not yet had any formal discussions with the Congress, but informally, some dialogue has taken place. There is scope for further discussion, but I would like to make very clear that our commitment to the India Alliance remains, even though founding members of the Alliance unfortunately have over the last few weeks left. We are not amongst those who are leaving. We will continue our discussions with the Congress and we hope to arrive at some seat sharing understanding on that. As far as the NDA is concerned, we are not the sort of party that has our feet in multiple boats. Once we make friends, we stick to those friends. I am not sure how the journalist who is putting out this story arrived at the conclusion that our doors are open for the NDA, because they are not. I would like to make it categorically clear that no door, no window, not even a crack is open for the NDA. Our entire objective of fighting the parliament election first is to get seats back from the BJP. As and when assembly elections are announced, our aim in the assembly elections will be to come back with a sizable number so that we can start to undo the damage that the BJP has done to Jammu and Kashmir since 2019. To undo the damage, we can obviously not be a part of the NDA. And our entire campaign at that time, when the assembly elections happen, will be to target the BJP for everything that they have done to Jammu and Kashmir. So, ye kehna ki hum NDA mein jaane ki taiyari kar rahe hain, ye sarasar ghalat hai, ye jhoot hai, bebuniyad hai. Iske matlab main janta hoon ye kyun kiya ja raha hai. यहाँ पे कुछ लोगों की आदत है जब वो नेशनल कॉन्फ्रेंस को मजबूत देखते हैं तो हमें कमज़ोर करने की कोशिश जो है उसकी साजिशें रचाई जाती हैं, बातों को जो है तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है. तो जैसे मैंने कहा, सबसे पहले ये कि एनडीए के साथ हमारा कोई वास्ता नहीं है, ना आगे जाके हम एनडीए के दरवाजे को खटखटाने के लिए तैयार हैं. ना एनडीए के लिए दरवाज़ा खुला है, ना खिड़की खुली है, ना कोई जरा सी भी हमारे तरफ से कोई गुंजाइश है. जहाँ तक ये तासुर दिया जा रहा है कि हम एनडीए को छोड़ रहे हैं या इंडिया को छोड़ रहे हैं या हम इंडिया को आज कमज़ोर कर रहे हैं, मैं दोबारा अपनी बात जो कई महीनों से हम करते आए हैं, इंडिया अलायंस के पास पहले से ही तीन सीटें हैं, श्रीनगर, अनंतनाग और बारामूला. तीन सीटें जम्मू कश्मीर और लद्दाख की वो बीजेपी के पास हैं. हमारा मकसद आज बीजेपी को रोकना है और इस मकसद के लिए कांग्रेस के साथ सीट शेयरिंग की जो प्रक्रिया है वो अभी शुरू हुई नहीं है. फॉर्मली इनफॉर्मली कुछ बातें हुई हैं, उनको अब हम फॉर्मलाइज करेंगे. आगे आने वाले दिनों में हमारे तंजीम के जो साहिब सदर हैं वो अपने कुछ साथियों को बुलाएंगे. हम पहले अंदरूनी तौर इस पर मशवरा करेंगे और उसके बाद कांग्रेस से बात करेंगे. उमर साहब, जो कश्मीर की तीन सीटें हैं, अगर इंडिया अलायंस ने बोला कि उन पर भी
डिस्कशन होगी? उन पर कोई डिस्कशन नहीं होगी। देखिए, अगर इंडिया अलायंस का मकसद आपस एक दूसरे को कमजोर करना है तो ठीक है ना, हम इन सीटों पर बात कर सकते हैं। लेकिन अगर इंडिया अलायंस का मकसद बीजेपी को कमजोर करना है तो नेशनल कॉन्फ्रेंस को कमजोर करके आपको क्या मिलेगा? ये तो पहले ही 3 सीटें इंडिया अलायंस के पास है। अगर इनमें से कोई सीट बीजेपी के पास होती या बीजेपी के जो सहयोगी पार्टियां हैं उनके पास होती, हम जरूर उन पर बात करते। लेकिन ये 3 सीटें पहले ही आपके इंडिया अलायंस के पास है। अब आप मुझे बताइए, इंडिया अलायंस में जाने का मकसद क्या था? बीजेपी को रोकना या अपने आप को मजबूत करना? अगर बीजेपी को रोकना मकसद है, फिर आप हमसे सीट क्यों मांग रहे हैं? अगर मकसद ये था कि आप अपने आप को मजबूत करना चाहते हो, फिर जिस इरादे से आप इंडिया अलायंस में आए हो वो गलत है। हमारा इरादा सबसे पहले दिन से यही था कि हम जम्मू कश्मीर और लद्दाख की जो 6 सीटें हैं इनमें हम बीजेपी को हराना चाहते हैं। उसके लिए हम किसी से भी बात करने के लिए तैयार हैं। अमर साहब, आपने कांग्रेस की बात की और पीडीपी है, उनका भी तो जिस तरीके से कंसीडरेशन में कांग्रेस को लिया जाएगा, क्या पीडीपी को भी साथ लेकर करेंगे? जहाँ तक जम्मू, उधमपुर और लद्दाख की सीटों का सवाल है, जाहिर सी बात है कि इन बेल्ट्स में पीडीपी का भी थोड़ा बहुत असर रसूख होगा। पीडीपी ने भी इन सीटों पे वक्तन फवक्तन अपने उम्मीदवार खड़े किए हैं। तो जहाँ तक जम्मू, उधमपुर और लद्दाख की सीट है, मुमकिन है सीट शेयरिंग जब कांग्रेस और हमारी बातचीत ख़त्म होगी तो जिनको वो सीट दी जाएगी एक डायलॉग के बाद, उनको पीडीपी से भी बात करनी चाहिए इसके बारे में। तो आप पीडीपी के साथ बात करेंगे इसके हवाले से? किस हवाले से? बड़ी पार्टी इसमें कांग्रेस है, हम अभी कांग्रेस से बात कर रहे हैं। अगर कांग्रेस ने ज़रूरी समझा पीडीपी को भी उन बातचीत में शामिल करना, हमें कोई एतराज़ नहीं है ना। कांग्रेस किससे भी, जिससे भी बात करना चाहे वो करें। पार्लियामेंट्री सीट अनंतनाग का मसला, क्योंकि उससे तक जो भी अलवाई रहेगी, आप कैसे ये उम्मीद कर सकते हैं कि हम अपनी स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करेंगे? हमें अपनी स्ट्रैटेजी पहले खुद तय करने दीजिए, तय करने के बाद हमें वो स्ट्रैटेजी जो है उसको इम्प्लीमेंट करने दीजिए, उसके बाद आपको पता चलेगा कि हमारी स्ट्रैटेजी क्या है। हम सबसे पहले तो जैसे मैंने आपसे कहा, हमारी मुकम्मल यही कोशिश होगी कि बीजेपी को जम्मू कश्मीर लद्दाख यहाँ की 6 सीटों में किसी भी सीट पर कामयाब नहीं होने देंगे। इसके लिए हमें क्या करना होगा वो आप हम पे छोड़ो। उमर साहब, कुछ दिनों से हमें देखा नेशनल कॉन्फ्रेंस के कुछ लो लेवल लीडर्स निकल रहे हैं, क्या ये सेटबैक है एनसी के लिए? कोई पार्टी ये नहीं चाहती कि कोई जाए, लेकिन हम जबरदस्ती किसी को रोकना भी नहीं चाहते। कुछ लोग आए सिर्फ जाने के लिए, अब मैं उनके नाम यहाँ लेना नहीं चाहता हूँ, लेकिन मैं जानता हूँ उनको यहाँ भेजा गया था सिर्फ इसलिए कि इलेक्शन से पहले उनको यहाँ से वापस ले लिया जाएगा। और ऐसे एक दो लोग जो हैं पिछले दिनों में यहाँ से चले गए, ठीक है ना। सियासत में अच्छी बात नहीं है, लेकिन आया राम गया राम का सिलसिला ये कोई नई बात नहीं है, ये पहले भी हुआ है, आज भी हो रहा है, आगे भी होता रहेगा। मुझे कोई ऐसी सियासी पार्टी दिखाइए जिसमें लोग आने जाने का काम नहीं करते, होता रहता है। पीएम विजिट को कैसे देखें सर? मुल्क का हिस्सा है, वो मुल्क के वजीर आजम है, बड़ी अच्छी बात है आ रहे हैं। हम भी सुनना चाहेंगे कि 2019 के बाद जम्मू कश्मीर को कहाँ फायदा पहुँचा है, कौन से नए प्रोजेक्ट आए हैं, क्योंकि अभी तक तो हमें प्रोजेक्ट कहीं नज़र नहीं आ रहे हैं।